अस्सलाम वालेकुम जी। हमारे पेशेंट है इमरान साहब। कब आए थे? महीना हो गया, तकरीबन 20 दिन 20 के दिन पहले आए थे। और क्रोनिक एलर्जिक राइनाइटिस, साइनोसाइटिस, नाक से पानी, स्नीजिंग, सुबह उठते ही छींकें, 10 15 20 छींकों से आगाज़, बल्कि ज़्यादा ही, रनी नोज, वाटरी आइज, ठीक है, इरिटेशन, क्या है मतलब जान छूट जाए। तो एंटी एलर्जिक खाते थे, कैस्टीन या रिजिक्स वगैरह गोलियां खा के गुजारा कर लेते थे। बड़े अच्छे इंसान। और इमरान साहब जो है ना वो पीटीवी में भी, ड्रामा में भी काम करते हैं, मतलब एनेकोला जिन में काम। हाँ, अभी इनकी सीरीज भी आ रही है नई, जो एनेकोला जिन है ना, क्या नाम है उसका? रिटर्न ऑफ स्टोर। रिटर्न ऑफ, हाँ जी। उसके अंदर वो देखना सारे, ठीक। तो अब कैसी एलर्जी? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे आपकी ट्रीटमेंट से बहुत ज़्यादा अफाका हुआ है और बेहतरी महसूस कर रहा हूँ और काफ़ी बेहतरी महसूस कर रहा हूँ। अपनी एक नॉर्मल लाइफ की तरफ मैं जो है ना वो आना शुरू हो गया हूँ। और माशाल्लाह आपकी ट्रीटमेंट बहुत अच्छी है। आपने जिस तरह मर्ज़ की तशख़ीस की और इलाज किया, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू। तो ये देखें आपके कितनी पुरानी एलर्जी हो, अस्थमा हो, स्नीजिंग हो, स्नोरिंग हो, एलर्जिक राइनाइटिस हो, साइनोसाइटिस हो, साइनस हो, नेजल पॉलिप हो, तमाम का जो ट्रीटमेंट मौजूद है, क्योरेबल है। बस थोड़ा सा परहेज और थोड़ा सा ट्रीटमेंट करवा लें। ये 7 8 दिन रेगुलर आते रहे मेडिसिन पीने। तो शुरू के दिनों में तो थोड़ा होता था, मगर अब देख लें कि मेडिसिन नहीं खा रहे, मेडिसिन ले नहीं, रहे हैं, टोटल छोड़ उसको दिया छोड़ दिया मेडिसिन। तो बेहतर है। मतलब ट्रीटमेंट ही होता है कि आप ट्रीटमेंट कर दें, ये ना हो कि मेडिसिन पे चलता रहे सारी उम्र बंदा एलोपैथी की तरह, उसको छोड़ने के बाद भी बंदा ठीक ही हो। अच्छा, दूसरा, अभी मैदे का कितना पुराना मसला? मैदे का मुझे तकरीबन 15 साल पुराना मसला है। ठीक है, अब एक नया टेस्ट केस, एक चीज़ तो ठीक होगी एलर्जी की, ये भी पुरानी थी, क्रोनिक थी। एक चीज़ ठीक होने के बाद वो मैदे के स्पेशलिस्ट के पास जा रहे थे, मैदे का ट्रीटमेंट 15 साल से करवा रहे हैं, तो मैदा बेहतर नहीं है। अभी हम आज से मैदे का जो है ना ट्रीटमेंट इनका स्टार्ट किया। उन्होंने समझा कि अब चले मैं मैदे का भी स्टार्ट करवाता हूँ, बेहतर होता है कि नहीं। तो इंशाल्लाह ये भी आपका बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह, जैसे एलर्जी बेहतर हुई ना, ये भी बेहतर हो जाएगी। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।